हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज हम बात करेंगे ओप्पो F27 Pro Plus 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है गाइस, अगर आप अपने फ़ोन में, अगर आप अपने डिवाइस में गाइस, अगर आपको साउंड से रिलेटेड कुछ इशू है, जैसे कि आपको किसी भी चीज़ का नोटिफिकेशन प्राप्त होता है तो आपको नोटिफिकेशन के साथ साउंड शो नहीं करता, साउंड प्राप्त नहीं होता, तो आप गाइस कैसे यह प्रॉब्लम्स को ठीक करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन कर दीजिएगा एंड साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे जाइएगा। तो गाइस यहाँ पे आपको वाइब्रेट ऑन रिंग के ऑप्शन को ऑन कर देना है, क्योंकि इससे क्या होगा कि आपको जब भी कोई भी कॉल्स वगैरह प्राप्त होगा तो आपके फ़ोन पर रिंगटोन के साथ आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा। एंड साउंड मोड की बात करें तो यहाँ पे आप हमेशा रिंगिंग वाला ऑप्शन को सिलेक्ट कर दीजिएगा। इससे क्या होगा कि आपको जब भी कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह शो करेगा तो आपको नोटिफिकेशन के साथ साउंड भी शो करेगा, आपको रिंगटोन्स वगैरह आपके फ़ोन में सुनाई देंगी। एंड यहाँ से आप मीडिया वालों, रिंगटोन्स वालों, नोटिफिकेशन वालों एंड अलार्म वालों को इंक्रीज कर दीजिएगा, बढ़ा दीजिएगा। एंड यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि आपके फ़ोन पर रिंगटोन्स एंड नोटिफिकेशन टोन सेट है या नहीं। तो इस स्टेप से आप सेटिंग्स कर दीजिएगा। तो गाइस आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस यह था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद ही गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।